क्या होता है, किस तरह से ये फ्लो करता है, व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ एन इलेक्ट्रिक सर्किट, आज हम इस बारे में पढ़ेंगे. बट लेट्स क्विकली रीकैप व्हाट वी डिड इन द प्रीवियस लेक्चर. एज यू नो दैट वी डिस्कस्ड अबाउट द डिफरेंसेस बिटवीन इंसुलेटर एंड कंडक्टर. आपको अच्छी तरह से पता है कि कंडक्टर क्या होता है, इंसुलेटर क्या होता है. तो जल्दी से आप मुझे कंडक्टर और इंसुलेटर के डिफरेंसेस बताएं. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंडक्टर एंड इंसुलेटर? Conductor can conduct heat and electricity. Insulators cannot conduct heat and electricity. The electricity and heat cannot pass through them. Conductors have low resistance to electric current. The insulators resist the flow of electric current. The examples of conductors are metals, human beings, animals, water, earth. These all are examples of conductors. Whereas plastic, wood, paper, cloth, these are the examples of insulators. Okay, my dear students, with the recap, now let's quickly move forward towards an activity. So, activity में हम जो है electric current, simple circuit और इसके अलावा कौन कौन से components हैं जो कि एक circuit को complete करते हैं और उसके साथ जो है आप एक electric एक जो bulb है उसको light up कर सकते हैं. आज हम इस बारे में discuss करेंगे. So, the things that are required is how does electricity flow in the circuit? So, the things that are required, material that is required is small light bulb. Two batteries, I have one here, one will work fine. Two wires, paper clip, electrical tape, bulb holder, battery holder, and I also have a switch. So, what we will do is connect one end of each wire to the screws of a base of the light bulb holder. Connect the free end of the wire to the negative end of one battery. Does anything happen? Attach the free end of the other wire to the positive end of the battery. Now what happens? Okay, so ये जो diagram है ये आपको एक simple circuit जो है वो दिखा रही है, जिसके अंदर आपको यहाँ नजर आ रहा है कि अगर battery attach नहीं होगी इसके साथ wire, तो जो bulb आपका light up नहीं होगा. And when you will attach the wires from the negative and the positive terminal of the battery, then the bulb will light up. So the bulb will light up only when it is provided with a complete path of the flow of the electric current. So what did you observe? Okay, my dear students, so here you can see that I have a battery here. It has a holder. ठीक है, और मैंने इसको जो है यहाँ इसके साथ वायर्स के साथ जो है ये अटैच हुआ है. Then comes the electric bulb. So electric bulb में मैंने वायर को एक साइड से अटैच किया हुआ है. Then the other wire is attached to the next terminal and then to the switch. और उसके बाद पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से जो वायर है वो जाके दोनों जो है वो स्विच को अटैच होती है. सो अगर आप कहीं से भी इसको ब्रेक करेंगे स्विच अपने फ्लो को, तो आप देखेंगे कि करंट जो है वो फ्लो नहीं हुआ. सो हियर आई विल स्विच ऑन द बल्ब. मैं लाइट ऑन करके आपको ऑफ करके दिखाती हूँ कि आपको बल्ब जो है वो लाइट अप होता हुआ नजर आएगा. तो है यू कैन सी कि जब आपका सर्किट कंप्लीट होता है तो आपका जो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्लो होना शुरू हो जाता है एंड दिस विल लाइट अप द बल्ब. अगेन आई विल स्विच ऑन द लाइट्स नाउ. और अब हम क्या करेंगे कि मैं इसको ओपन करती हूँ सर्किट को, यानी कि मैं कहीं से वायर मैं इसको खोल देती हूँ. नाउ काइंडली आई विल नाउ अगेन स्विच ऑफ द लाइट्स एंड यू कैन सी दैट द बल्ब विल नॉट लाइट अप. बट अगेन व्हेन आई विल कनेक्ट द वायर्स, यू कैन सी दैट व्हेन आई विल कनेक्ट द वायर्स अगेन द करंट विल start flowing and the bulb will light. So this is how when the circuit is complete, then the bulb will light up. Otherwise, it will not light up. So abhi circuit jo hai wo open hai. Now when it will be complete, again you can see that it will light up. Okay, my dear students. So you will pause the video and the teachers can conduct this experiment very easily in the class. So in today's lecture, the students will be able to describe the flow of the current. इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट, यानी कि एक सर्किट में कैसे करंट फ्लो होता है, हमने अभी इसके बारे में जाना. नाउ द स्टूडेंट्स विल आल्सो बी एबल टू डिस्क्राइब एंड डिजाइन द इलेक्ट्रिक सर्किट एंड एक्सप्लेन इट्स कंपोनेंट्स. सो बच्चों ने हमने एक सर्किट जो है इसको डिजाइन भी किया. इसके अलावा बच्चे जो है जो कंपोनेंट्स है मुख्तलिफ एक सर्किट के उसके बारे में जानेंगे. सो कुछ कॉम्पोनेंट्स जो है वो हमने देख लिए, जैसे कि बैटरी है, बल्ब है, स्विच है, वायर है,
दीज आर द डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ अ सर्किट. इसके अलावा कौन कौन से कॉम्पोनेंट होते हैं जो कि एक सर्किट के अंदर यूज होते हैं, आप उनके बारे में भी पढ़ेंगे. सो माई डियर स्टूडेंट्स, लेट्स मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स द प्री रीडिंग क्वेश्चंस. सो क्विकली टेल मी नेम द कॉम्पोनेंट्स ऑफ एन इलेक्ट्रिक सर्किट. तो अभी जो मैंने आपको एक सर्किट दिखाया, जल्दी से उसके कॉम्पोनेंट्स के जरा मुझे नाम बताएं. बल्ब, वायर्स, स्विच, बैटरी, दीज आर डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ एन इलेक्ट्रिक सर्किट. ओके माई डियर स्टूडेंट्स, नाउ आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज ओपन पेज नंबर 95 इन योर साइंस 5 बुक. आई होप एवरीबडी हैज ओपन द पेज. नाउ लेट्स स्टार्ट द रीडिंग. सो इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिसिटी इज द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस थ्रू अ बॉडी. तो माय डियर स्टूडेंट्स, बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, इट इज द फ्लो ऑफ चार्जेस थ्रू अ बॉडी. द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस पर यूनिट टाइम इज नोन एज इलेक्ट्रिक करंट. सो बेसिकली फिर करंट क्या होता है, करंट होता है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस पर यूनिट टाइम, यानी कि कितने टाइम में कितना करंट जो है वो पास हो रहा है, दैट इज द इलेक्ट्रिक करंट. इलेक्ट्रिक करंट इज मेजर्ड इन एन एम्पेयर, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का यूनिट क्या है, दैट इज एम्पेयर, और इसको ए से नोट करते हैं थ्रू एम मीटर. और किस चीज से हम इसको मेजर करते हैं, वी मेजर इट थ्रू एन एम मीटर. ड्यू टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस सम हीट इज प्रोड्यूस्ड. जब इलेक्ट्रिसिटी वायर के अंदर फ्लो करते हैं चार्जेस, तो इसकी वजह से हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है. और ये आप किससे कैसे अंदाजा लगा सकते हैं, जब भी आप देखते हैं कि आपके कमरे में कोई बल्ब रोशन हुआ हुआ है, तो आपको उसके अंदर से हीट फील होती है. अगर आप उसके पास जाएं, टच नहीं करना आपने उसको, स्विच ऑफ करके जब अगर आप उसको टच करेंगे तो इट विल बी वेरी हॉट. डू यू रिमेम्बर द वॉर्म्थ ऑफ द इलेक्ट्रिक बल्ब व्हेन इट इज ऑन, यानी कि जब बल्ब ऑन होता है तो उसके अंदर से हीट जो है वो फील होती है. मैग्नेट्स ऑल्सो रिस्पॉन्ड टू इलेक्ट्रिसिटी. इसके अलावा जो मैग्नेट्स होते हैं वो भी इलेक्ट्रिसिटी को रिस्पॉन्ड करते हैं. इलेक्ट्रिकल सर्किट, अब एक सर्किट क्या होता है, लेट्स हैव अ लुक. अ सर्किट इज अ पाथ अलोंग विच इलेक्ट्रिसिटी फ्लो. तो अब एक जो मैंने अब आपको दिखाया था कि वायर थी जिसके थ्रू जो है एक पूरा पाथ हमने बनाया, बैटरी, बल्ब, स्विच, वायर्स, सो दे मेड द इलेक्ट्रिसिटी फ्लो. इट स्टार्ट्स फ्रॉम वन एंड ऑफ अ बैटरी एंड फ्लोज थ्रू अ वायर टू अ लाइट बल्ब एंड बैक टू एन अदर साइड ऑफ द बैटरी. सो माय डियर स्टूडेंट्स, हियर यू कैन सी कि जो बल्ब है, बैटरी है, उसके एक एंड से जो है वो करंट फ्लो होना शुरू होता है. इसके बाद क्या होता है कि ये करंट जो है फ्लो होता है, बल्ब को लाइट अप करता है, एंड आफ्टर लाइटिंग अप द बल्ब इट विल गो बैक टू द बैटरी अगेन. सो दिस इज हाउ द करंट फ्लोज. तो इसके अंदर जो है ये एक कंप्लीट सर्किट है, दिस इज द पाथवे. इस पाथवे के जो है थ्रू इलेक्ट्रिक करंट इज मूविंग. Components of a circuit. There are different circuit components including batteries, switches, bulbs, resistors, capacitors, etc. So my dear students, एक circuit के अंदर मुख्तलिफ जो है वो components use होते हैं. अभी हमने एक simple circuit बनाया था जिसमें मैंने आपको battery दिखाई, bulb दिखाया, switch दिखाया, wires थी. इसके अलावा capacitor, resistors भी use होते हैं एक circuit के अंदर. वन बाय वन ये क्यों यूज होते हैं, किस साइन से हम इनको नोट करते हैं, वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट दैट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल कम्स द बैटरी. द डिवाइस दैट स्टोर्स इलेक्ट्रिक एनर्जी इन केमिकल फॉर्म इज कॉल्ड अ बैटरी. फॉर एग्जाम्पल सेल फोन बैटरीज एंड बैटरीज इन योर कार एक्सेट्रा. सिंबॉलिकली बैटरी इज शोन इन फिगर 7.5a. सो बैटरी को हम इस तरीके से नोट करते हैं, आपको नजर आ रहा है, दिस इज हाउ वी नोट अ बैटरी. इस तरह से हम बैटरी को नोट करते हैं. बैटरी जो है इट इज द स्टोर इट्स इलेक्ट्रिक एनर्जी को केमिकल फॉर्म में स्टोर करती है. सो हियर आई हैव डिफरेंट बैटरीज, यू कैन आपको दिखा रही हूं, दिस इज द 12 वोल्ट बैटरी. ठीक है, डिफरेंट शेप्स और साइजेस में बैटरीज होती है, दिस इज द 6 वोल्ट बैटरी. इसके अलावा मैंने अपने सर्किट में कनेक्ट की हुई है, दिस इज अ, मैं आपको उसकी बताती हूँ कितनी है, दिस इज 1.5 वोल्ट बैटरी. ठीक है, तो डिफरेंट इनके अंदर सबके अंदर जो है वो केमिकली जो है वो इलेक्ट्रिक करंट जो है वो स्टोर हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी स्टोर है. इसके अलावा कार में, मोबाइल फोन में, इन सब में जो है वो बैटरी होती है जिसके अंदर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो स्टोर हो जाती है, उसके बाद चीजों को चलने में हेल्प आउट करती है. यू कैन सी ओके, स्विच. स्विच इज अ बटन यूज टू ब्रेक अ सर्किट एट अ पर्टिकुलर पॉइंट. इट्स सिंबॉलिकली शोन इन फिगर 7.5b.
सो एक स्विच को हम इस तरीके से लोड करते हैं एक सर्किट में, ठीक है, दिस इज एन ओपन सर्किट। जब ये क्लोज होगा स्विच तो क्या होगा, यहां पे टच होगा, ठीक है, अदरवाइज नाउ हम इसको इस तरीके से लोड करते हैं। अच्छा, अब स्विच जो है इसका क्या काम होता है, स्विच का काम होता है कि ये सर्किट को ओपन और क्लोज करता है, यानी कि व्हेन अ सर्किट इज ओपन द करंट विल नॉट फ्लो, बट व्हेन द स्विच इज, आप स्विच ऑन करते हैं तो सर्किट अगेन ज्वाइन हो जाता है और उसके बाद करंट जो है वो फ्लो होना शुरू होता है। मैंने आपको अपने सर्किट में भी मैंने स्विच ऑन किया हुआ है और लगाया हुआ है, और स्विच की मदद से हम उसको जब ऑन करते हैं बल्ब ऑन हो जाता है, ऑफ करते हैं तो सर्किट ब्रेक हो जाता है और बल्ब जो है वो ऑफ हो जाता है। सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ बैटरी एंड स्विच। देन कम्स रेजिस्टर। तो रेजिस्टर क्या होता है, सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं कि किस तरीके से इसको शो करते हैं सर्किट में। एक सर्किट डायग्राम में हम इस रेजिस्टर को इस तरीके से शो करते हैं। रेजिस्टर कंट्रोल्स द करंट इन द सर्किट, सिंबल इज शोन इन द फिगर 7.5C। तो एक रेजिस्टर को आप इस तरीके से शो करते हैं, और रेजिस्टर जो है इसका क्या काम होता है, ये एक सर्किट में करंट को कंट्रोल करता है उसके फ्लो को, जैसे कि इसके नाम से ही पता है कि इसके दिस इज द रेजिस्टर। सो दिस इज हाउ अ रेजिस्टर लुक्स। मेरे पास यहाँ रेजिस्टर है, इट इज वेरी स्मॉल, तो है, यू कैन सी दिस इज अ रेजिस्टर, इसको हम रेजिस्टर कहते हैं, ठीक है। पिक्चर में ये बहुत क्लियर नजर आ रहा है। सो ओरिजिनल में भी मेरे पास रेजिस्टर है। इन द नेक्स्ट चैप्टर आपके जो है हम रेजिस्टर को लगाएंगे भी, हम एक सर्किट जो है विद दीज रेजिस्टर हम प्रिपेयर भी करेंगे। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, सो नेक्स्ट इज बल्ब, दैट इज LED, अ लाइट इमिटिंग डायोड। ओके, सो LED स्टैंड्स फॉर लाइट इमिटिंग डायोड, L स्टैंड्स फॉर लाइट, E स्टैंड्स फॉर इमिटिंग एंड D स्टैंड्स फॉर डायोड। A light emitting diode is a special diode that emits light when current passes through it and is shown symbolically in figure 7.5B. So symbolically आप किस तरीके से बल्ब को शो करते हैं, एलईडी को या बल्ब को, दिस इज हाउ यू शो अ बल्ब इन अ सर्किट, और ओरिजिनली दैट इज हाउ एन एलईडी बल्ब लुक्स। तो मेरे पास ओरिजिनल में भी एलईडी बल्ब पड़ा रहा है, दिस इज एन एलईडी बल्ब। इसकी टू लाइट्स होती हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, इनको हम वायर से कनेक्ट करते हैं एंड देन जॉइन विद योर बैटरी या इलेक्ट्रिक सप्लाई से इसको जब कनेक्ट किया जाता है सो देन इट विल लाइट अप। नेक्स्ट कम्स कैपेसिटर। अ कैपेसिटर इज अ डिवाइस that stores and releases electric charge in a circuit as shown in figure 7.B. So, एक कैपेसिटर क्या होता है, कैपेसिटर का काम होता है कि वो स्टोर करता है चार्जेस को और उनको रिलीज करता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्जेस को स्टोर करता है और रिलीज करता है। इसको किस तरीके से सिंबॉलिकली एक सर्किट में शो करते हैं, दिस इज हाउ वी शो इट। ओके, सो दिस इज द साइन ऑफ अ कैपेसिटर। सो इसका काम होता है चार्जेस को स्टोर करना और देन रिलीज करना, सो दिस इज अ कैपेसिटर, ठीक है, ये आपके फैंस में और मुख्तलिफ जगहों पर यूज होता है, सो दिस इज अ कैपेसिटर। सो हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ अ कैपेसिटर। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, सो नाउ इज द टाइम फॉर एवेल्युएशन, सो क्विकली टेल मी दैट व्हाट इज अ बैटरी। अ बैटरी स्टोर्स द इलेक्ट्रिक करंट इन द फॉर्म ऑफ केमिकल, और इसको जो है वो यूज किया जाता है, डिफरेंट तरह की होती है, डिफरेंट वोल्ट्स की होती है। देन व्हाट इज अ स्विच, अ स्विच इज यूज्ड टू ओपन और ब्रेक अ सर्किट। व्हाई इज रेजिस्टर यूज्ड इन अ सर्किट, इट इज यूज्ड टू कंट्रोल द फ्लो ऑफ द करंट। एंड व्हाट इज द यूज ऑफ कैपेसिटर, कैपेसिटर स्टोर्स एंड रिलीजेस द इलेक्ट्रिक। Okay, my dear students, now let's quickly move forward towards the practice. For practice, you can download this worksheet from the description box below this video, or you can get it in print form by your teacher. Okay, my dear students, so aapko yahan par electrical components jo hai wo nazar aa rahe hain circuit ke, jinme wire, light bulb, cell, battery, switch, capacitor, resistor, ye tamam maujood hai. Aapko inke symbols draw karne hain. Kis tarike se? So wire ka symbol straight line hoti hai. Then comes the bulb. तो इस तरीके से आपने इनके सिंबल्स जो है वो ड्रॉ करने हैं। क्विकली पॉज द वीडियो एंड कंप्लीट द वर्कशीट।
I hope everybody has done it. Now let's quickly move forward towards the homework. So for homework today, what you will do is you will do exercise B on page number 102. You will do question number 5 and 9. What is an electric circuit? Write down the components of a circuit. So my dear students, aapne ek circuit, electric circuit kya hota hai, aapne ye batana hai. Aur kaun kaun se components hain, aapne unke names likhne. The next is exercise C given on page number 103. You will do question number 1 and 2. Write a note on the electric current. Electric current kya hai? Aapne uske par ek note likhna hai. And then describe electrical circuits and their components in detail. और उसके बाद आपने इलेक्ट्रिकल सर्किट्स को लिखना है और डिटेल में बताना है कि हर सर्किट का क्या काम है, एक्सेप्ट फ्यूज. फ्यूज के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे और देन यू विल राइट अबाउट इट. ओके ओके माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स क्विकली मूव फॉरवर्ड. सो नेक्स्ट होमवर्क इज ऑन पेज नंबर 96. दैट इज अ होम एक्टिविटी. प्रिपेयर अ चार्ट कंप्राइजिंग कंपोनेंट्स ऑफ इलेक्ट्रिकल सर्किट. पेस पिक्चर्स ऑफ रियल ऑब्जेक्ट्स ऑफ ईच कंपोनेंट. सो माय डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको यहाँ तमाम की पिक्चर्स भी दिखाई है और मैंने आपको ओरिजिनल में भी जो है वो दिखाए हैं कि किस तरह लिखते हैं. अब आपने एक चार्ट प्रिपेयर करना है. वन साइड पे आप उनके नेम्स लिखेंगे एंड इन फ्रंट ऑफ इट यू विल पेस्ट द पिक्चर ऑफ इट. आप रियल ऑब्जेक्ट भी लगा सकते हैं, दैट इज नॉट डिफिकल्ट. एलईडी बल्ब, रेजिस्टर, दीज आर इजीली अवेलेबल इन द मार्केट. यू कैन बाय देम एंड यू कैन पेस्ट देम. ओके Okay, my dear students, now is the time for wrap up. So in today's lecture, we have learned that electricity is the flow of electrical charges which can travel through wire. A circuit is a path along which electricity flows. The components of the circuit are battery, switch, resistors, bulb, capacitor, and fuse. We are going to discuss about fuse in the next lecture. Okay, my dear students, so I hope now you know about the different components of the electrical circuit and you also know ki kis tarike se hum inko use karte hain. Keep everybody around you safe. Have a good day. Thank you so much and Allah Hafiz.